Hello everyone, in this video we are going to talk about the note making. So this is the I think toughest question, or it is having the difficulty level according to the student, but it is the most simplest one I think. So here the passages, read the following passage carefully. I have taken this question from the old paper. So the very first paragraph is, the Earth is the fifth largest of the planets in the solar system. It is smaller than the four giant planets, Jupiter, Saturn, Uranus and Neptune, but larger than the three other rocky planets, Mercury, Mars and Venus. Almost 71% of the Earth's surface is covered with water, and the most of that is in the oceans. About a fifth of the Earth's atmosphere consists of oxygen produced by plants. Second paragraph is, while the Earth orbits the Sun, the planet is simultaneously spinning on its imaginary lines called an axis that runs from the North Pole to the South Pole. It takes the Earth 23934 hours to complete a rotation on its axis and 365 and 26 days to complete an orbit or around the Sun. Third paragraph is, the Earth axis of rotation is tilted in relation to the ecliptic plane, an imaginary surface through the planet's orbit around the Sun. This means the northern and southern hemispheres will sometimes point toward or away from the Sun depending on the time of year, and this changes the amount of light the hemisphere receive, resulting in different seasons. So in this way you are about to read 4th and 5th and 6th paragraph. After reading it, you have this question. Part A is, on the basis of your reading of the above passage, make notes on it using headings and subheadings. Use recognizable abbreviation minimum 4 and a format you consider suitable. Supply a suitable title to it. Second question you have to write is, make a summary of the above passage in about 80 words. And if you have read this question carefully, I am going to provide you the solution of this comprehension or of this passage. So in that way you have to do in your papers also. So हमने पहले जो बात की है वो है पैराग्राफ्स की. अब हम बात करेंगे इसके सॉल्यूशन की. तो हमारे पास जो है टाइटल, हम इसका कंसीडर करके चल रहे हैं कि सोलर सिस्टम की बात हो रही है और हमारे अर्थ की बात हो रही है. तो ये एक जो पैराग्राफ है, पूरा कॉम्प्रिहेंशन है, जो पैसेज है, ये बात कर रहा है सोलर सिस्टम और हमारे प्लैनेट के बारे में. अगर आपको रेलिवेंट कोई और लगता है, कुछ और टाइटल आप रेलिवेंट्स उसमें समझते हो कि इसकी रेलिवेंस ज़्यादा है, तो आप वो भी पुट कर सकते हो. नोबडी विल कट योर मार्क्स. सो फर्स्ट जो इसका हेडिंग रहेगा वो है सोलर सिस्टम और द अर्थ. टाइटल आ गया हमारा, टाइटल के बाद हमारे नोट्स स्टार्ट हो जाते हैं. तो नोट्स नंबर 1 है हमारा द अर्थ. हमने पैराग्राफ में पढ़ा, फर्स्ट पैराग्राफ में, कि हमारे अर्थ के बारे में बात हो रही है और उसकी पोजीशन के बारे में बात हो रही है. अब इसका हमने सब हेडिंग में जाना है. सब हेडिंग में हमने इस पैराग्राफ में पढ़ा कि वो अर्थ के बारे में बात कर रहे हैं और हमारा अर्थ जो है ये फिफ्थ लार्जेस्ट प्लैनेट है. 1.2 में हम साइजेस की बात कर सकते हैं. साइज़ में भी अगर हमने डिफाइन नहीं किया है तो ए और बी पार्ट हम इसका अलग अलग कर सकते हैं. जैसे हमने पढ़ा कि जुपिटर, सैटर्न, यूरेनस, नेपच्यून जो हैं ये बिगर हैं देन अर्थ, और मर्करी, मार्स और वीनस जो हैं ये उससे छोटे हैं. और 1.3 अगर हम अगेन सब हेडिंग्स में जाएं तो 70% वाटर है हमारे अर्थ पे. और 1.4 हेडिंग जो है इसमें हम बता रहे हैं कि ऑक्सीजन. अब ऑक्सीजन यहाँ पे O2 यूज़ किया है, तो इस तरह से हम सिंबल्स यूज़ कर सकते हैं, साइंस यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि हमने जब एब्रीवेशन जो है हमें मिनिमम 4 चाहिए, तो एब्रीवेशन बनाने के लिए हमें साइन एंड सिम्बल्स को यूज़ करके हम अपना क्वेश्चन जो है उसका आंसर जो है वेल डिफाइंड बना सकते हैं. तो ऑक्सीजन हमारे एटमॉस्फेयर में 1/5 पार्ट जो है वो ऑक्सीजन का है. सेकंड जो हेडिंग है वो हम ले रहे हैं सेकंड पैराग्राफ से, जिसके बीच में हम मूवमेंट की बात कर रहे हैं. तो मूवमेंट हो रही है ऑन एक्सेस.
टू पैराग्राफ मतलब हेडिंग टू है तो इसका सब हेडिंग जो है वो 2.1 हो जाएगा, रन्स फ्रॉम नॉर्थ पोल टू साउथ पोल। तो नॉर्थ पोल और साउथ पोल को भी हमने शॉर्ट कर दिया NP टू SP और इसको हमने अंडरलाइन भी कर दिया बिकॉज वी आर अगेन मेकिंग द एब्रीविएशंस। 2.2 सब हेडिंग्स पे हम बात करें, टेक्स 23.934 आवर्स टू रोटेट, इतना टाइम वो रोटेशन में लेती है, और 365.26 डेज टू रिवॉल्व, ये रेवोल्यूशन में टाइम लेती है। थर्ड हेडिंग में हम बात कर रहे हैं एक्लिप्टिक प्लेन की, जिसमें 3.1 की हम बात कर रहे हैं इमेजिनरी सरफेस और 3.2 में हम बात कर रहे हैं रिजल्ट इन। अब रिजल्ट इन को भी हम डिफाइन नहीं कर रहे हैं तो AB में इसको भी सब टू सब हेडिंग में जा सकते हैं, चेंज इन अमाउंट ऑफ लाइट रिसीव्ड, अमाउंट को हमने AMT डॉट कर दिया और उसको अंडरलाइन कर लिया। सेकेंड जो पॉइंट है या सब टू सब हेडिंग जो है 3.2 की, वो डिफरेंट सीजन्स, डिफरेंट भी हमें पता है कैसे लिखते हैं, DIFF डॉट करके भी लिख सकते हैं, DIFF, कुछ लोग T लगा के भी डॉट लिखते हैं, तो कोई भी गलत नहीं होने वाला। इनको भी हमने अंडरलाइन कर लिया। अब हमने यहाँ तक 5 अपनी एब्रीवेशंस बना ली हैं जबकि हमें 4 ही चाहिए मिनिमम। फोर्थ पॉइंट जो है, फोर्थ पैराग्राफ आई थिंक मैंने पढ़ा नहीं था, फिफ्थ भी मैंने आपको बोला था कि आप पढ़ो, सिक्स भी मैंने बोला था आप पढ़ो, तो जितने पैराग्राफ पैसेज के होंगे उतने ही टाइम आपको ये नोट्स और नोट मेकिंग जो है वो करनी पड़ती है, नोट्स बनाने पड़ते हैं। फोर्थ में हम बात करें हैं अर्थ ऑर्बिट, 4.1 में नॉट परफेक्ट सर्कल, 4.2 में ओवल एलिप्स। फिफ्थ पैराग्राफ से हमने वर्ड्स निकाले हैं जो नोट्स के लिए, वो है सोलर नेबुला फॉर्मेशन, और यहाँ पे हम बात कर रहे हैं 5.1 में फॉर्म्ड, ये 4.6 बिलियन ईयर्स एगो इसकी फॉर्मेशन हुई है। 5.2 सब हेडिंग है सोलर सिस्टम, कोलेसेट आई थिंक कोलैप्स्ड होगा, या फिर मैंने वो पैराग्राफ नहीं पढ़ा, तो 5.3 में कोलैप्स्ड वर्ड आ रहा है, 5.4 में फॉर्मेशन ऑफ सन एंड अर्थ आ रहा है, 6 पैराग्राफ में अर्थ्स मैग्नेटिक पोल्स की बात हो रही है, 6.1 इसकी सब हेडिंग आ गई, ऑलवेज ऑन मूव आ गया, 6.2 में नॉर्थ पोल आ गया, और नॉर्थ पोल में एक्सेलरेटिंग नॉर्थवर्ड, ये नॉर्थ की तरफ एक्सेलरेट कर रहा है। 6.3 की बात करें तो चेंजेस इन डेकेड, ए में हम बात करें हैं एग्जिट नॉर्थ अमेरिका, और बी में हम बात करें हैं रीच साइबेरिया। अब यहाँ पे आप एक कॉलम देख रहे हो जिसको एक बॉक्स की फॉर्मेशन में हमने बनाया है, ये है एब्रीविएशंस, जिसपे एंड जो है हमने इसका सिंबल यूज़ किया है। अब यहाँ पे हमने पूरा डिफाइन करना होता है, तो जैसे फिफ्थ है तो वो फिफ्थ है, O2 है तो ऑक्सीजन है, NP मतलब नॉर्थ पोल, SP मतलब साउथ पोल, अमाउंट शॉर्ट में डिफरेंट शॉर्ट लिखा है उसको पूरा लिखना है, देन लेस देन ग्रेटर देन, ठीक है, फॉर्मेशन ईयर्स। तो इस तरीके से आप अपना जो क्वेश्चन है उसको कंप्लीट करके एक कॉलम बना सकते हो जिसके बीच में आपने एब्रीवेशंस जो यूज़ की हैं वो यूजेज जो हुई है आपकी एब्रीवेशन की उसको आपने यहाँ पे डिफाइन करना है शॉर्ट और लॉन्ग में। बाकी रहा समरी, तो समरी के लिए मैं आपको ये बता देती हूँ कि समरी जो है वो इंक्लूड करती है सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो कि आपके नोट्स में दिए गए हैं, आपका कंटेंट क्या है और आप उसको किस तरीके से एक्सप्रेस कर रहे हो, इस तरीके से आप ये लिख सकते हो। आई होप सो कि आपको समझ आ गया होगा। ऐसे ही अगर आपके पास डिफरेंट पैसेजेस या फिर आपके पास इंग्लिश की बुक्स होंगी, कोई भी हेल्पिंग मटेरियल है, उस पैसेज को पढ़ो और उसके बाद उसके नोट्स बनाना स्टार्ट करो। इस तरीके से अगर आप एक दो क्वेश्चन की प्रैक्टिस करोगे तो आई थिंक सो कि आपको आगे फ्यूचर में अपने एग्जाम्स में कभी भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। थैंक यू सो मच।